So hello beautiful peoples, welcome and welcome back to the channel once again. तो मैं आप सबके लिए ही मैं कंटेंट लेने के लिए काउ जा रहा है. I'm on my way. Things gon' be tough, but I'll wait. Grinding my skills every day. Working my ass out till late. I'm on my way, I've been working so hard. Things gon' be tough, but I'll never give up. Gotta pass all my peers. Much later. तो मैं अभी घर पहुंच गया है. देखो कितना सुकून है घर में बैठना ना. It's another level. तो देखो अभी पेट बहुत खाली खाली सा है. तो मैं अभी आके पेट बना लेगा मेरा बिस्ना आज रात के लिए. Another beautiful day. ये है नेक्स्ट डे इन माय विलेज. तथा मेरे बहन है, ये मेरे छोटी सी बहन है, प्यारा सा चमकता हुआ. तो मेरे छोटी बहन और मैं यहाँ पर स्लिंगशॉट का बुलेट बनाने के लिए क्ले लेने के लिए आया था. किसी ने भी ले लिया पर यहाँ पर अच्छा नहीं है क्ले ना. है ये क्ले अच्छा नहीं है ना. अच्छा है क्या तो लगा ये कितने मिल गया निकला तो इतना छोटा सा ही मिल गया हमको. तो अभी नेक्स्ट लोकेशन में जाएगा. हाँ तो देखो अथुला और मैं यहाँ पर क्ले ले रहा है कुछ इस तरह. क्या want to go टू लिटरा का. हाँ ये कैमरा वुमेन संगे. हाँ चलो. हाँ don't move. Okay okay dong. Okay dong. Alo kung ala. Kìa xong đi sang đây này, đi sang mình lại đó mình cho sang đây cái nó cật cật tại dưới này đó. तो देखो क्ले इतना ले लिया है, बहुत ज़्यादा होगा. अथुला और मैं बहुत थक गया हूँ ना. बहुत थक गया हूँ ना. पसीना पसीना निकल रहा है और हमने क्ले इतना सही ले लिया. जीजी से जीजी जीजी. हाँ वो पहना चलाते इसको अच्छी तरह से थक जाता है. तो कुछ इस तरह हो चुका है. अभी देखो ये कुछ इस तरह हो चुका है. इसको इस तरह लेना होगा. ये देखो. हाँ देखो देखो अभी तो कंप्लीट हो गया है. यही बचा है अभी तो. देखो यही बचा है. इतना सारा बना लिया. देखो अभी ये सुखाने के लिए धूप में रख देता हूँ. अथुला और मैं अभी मलबेरी खाने वाला है. तो ये देखो मेरे ऊपर में मलबेरी है. देखो अपना यहाँ पे इतना काला काला है. Say thank you. Say thank you.
Thankyou. 2021 में मैंने प्लान किया है, अभी तो बहुत बड़ा हो चुका है। 3 years में इतना बड़ा पेड़ हो जाता है। मैंने प्लान किया और मैं खा रहा हूँ। फर्स्ट टाइम है मैंने प्लान करके खुद खा रहा हूँ ना। I love picking fruits. Lipstick there. Mm. Mm. जुता मसन ना देखो लिपस्टिक क्या लिपस्टिक अरे हक है टेस्टी ना तो अतुला हम दोनों ने मलबेरी भी खा लिया अभी 11:05 हो रहा है हम दोनों को बहुत भूख लगी है तो हम दोनों चाय बना के खाएगा तो अभी मैं चाय बनाने वाला है हाँ 싸다 हाँ बस 마미 이렇게 작스러운 브렘더도 아 그게 I love you. love Yes. love के love stop Don't talk to me. And be like, oh, stop don't talk to me. And be like, oh, la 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 la. तो ये देखो सूख गए हैं अभी तो मैं एक तो 4 गुली टेस्ट कर देता हूँ देखो दिस इज माय स्लिंग शॉट ये देखो दिस इज माय स्लिंग शॉट सी तो मैं वे ट्राई करने वाला हूँ वो देखो वो मरने वाला है ये देखो साइड तो इसको यहाँ पर इसका पोलिट मैंने बनाया था ये है इसको यहाँ पर मरेगा और नहीं लगाया तो इस तरह मरते हैं और तो ये मेरी बाबा चिड़िया मारने के लिए जाता तो साथ लेकर आया तो आज के लिए इतना ही नेक्स्ट वीडियो में ट्राई करेंगे धमाका वाला थम वाला वीडियो लेकर आने के लिए कोशिश करेगा तो इसका वीडियो में स्लिंग शॉट का बुलेट बनाने के लिए ही कंटेंट था तो अतुला हम दोनों ने छोटी पेन हम दोनों ने कुछ कंटेंट का बनाया तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं टिल देन टेक केयर योरसेल्फ लव यू ऑल दैट एंड बाय बाय Bye bye.